إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رواه البخاري ومسلم رحمهم الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أحب إلى الله قال الصلاة على وقتها قلت ثم أي قال بر الوالدين قال ثم أي قال الجهاد في سبيل الله متفق عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام سامعین کرام دینی اور ملی بھائیو حاضرین جمعہ بزرگوں نوجوان دوستوں عزیز بچوں اسلامی خواتین پردہ نشین ماں اور بہنوں سب سے پہلے اللہ رب العزت کا شکر اس کی تعریف اس کی کبریائی اس کی بڑائی اس کی تسبیح اس کی تحمید اس کی حمد و ثنا ہم تمام لوگوں کو کرنی چاہیے جس اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں بحیثیت انسان اس دنیا کے اندر پیدا فرمایا اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی سب سے عظیم نعمت سب سے بڑی نعمت اور انسانیت کا جو مقصد ہے اس مقصد کو بھی عطا فرمایا اور وہ اللہ کی عظیم نعمت نعمت ایمان ہے نعمت اسلام ہے نعمت توحید ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا سیدھا سچا اور اچھا راستہ ہے اس کے بعد تمام انبیاء کرام خصوصاً آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام ہو جنہوں نے انسانیت کو خیر کا راستہ بھلائی کا راستہ سچائی کا راستہ نجات کا راستہ اللہ کی رضا مندی کا راستہ اللہ کی خوشنودی کا راستہ اور سب سے عظیم کامیابی جنت کی طرف لے جانے والے راستے کی طرف رہنمائی فرمائی حضرات دنیا کے اندر بے شمار لوگ ہیں جو اللہ کے راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں اور دنیا کے اندر بے شمار ایسے لوگ بھی ہیں کہ جن کو
अल्लाह का रास्ता मैसर हुआ और सीधा रास्ता उन्हें मालूम हुआ और कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का उन्होंने इकरार भी किया और इकरार के बाद फिर शैतान ने उन्हें गुमराह कर दिया और मुख्तलिफ रास्तों और तरीक़ों में भटक रहे हैं, गुमराहियों में भटक रहे हैं। शिर्क है ज़िंदगी के अंदर, बिदात है ज़िंदगी के अंदर, खुराफात है ज़िंदगी के अंदर, रस्म और रवाज है ज़िंदगी के अंदर। और मैं समझता हूँ कि 12 महीनों में से कोई ऐसा महीना नहीं गुज़रता है जिस महीने में ये मुसलमान शिर्क व बिदात ना करते हों, मुख्तलिफ किस्म के रस्म व रवाज ना करते हों, गुमराहियों के काम ना करते हों, शिर्क व बिदात में ना मुब्तला हों। कोई भी महीना, इस्लामी महीना मुहर्रम से जो शुरू होता है, मुहर्रम की बिदात हैं, सफ़र की बिदात हैं, रबीउल अव्वल जो जारी है उसके शिर्किया आमाल और उसके बिदात हैं, ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। तो हिदायत पाने के बावजूद भी बहुत से लोग अल्लाह के रास्ते से भटक गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दो ईदें दे के गए थे, एक ईदुल फितर और ईदुल अज़हा, इसके अलावा कोई और तीसरी ईद हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं दी। ये मुसलमानों के दो त्यौहार थे, लेकिन हमने तरह तरह के अपनी तरफ से त्यौहार बना लिए और मनाना शुरू कर दिया। सच्ची बात यह है कि जब किसी कौम के अंदर बिगाड़ आ जाता है, कौमें जब गुमराही की शिकार हो जाती हैं, तो उनके अंदर अमलियत कम हो जाती है, अमल का जज्बा फौत हो जाता है और उनका ताल्लुक दीन से टूट जाता है और उनका ताल्लुक दीन से मुनक़ते हो जाता है और वो दीन को सिर्फ रस्मी तौर पर लेते हैं। आप यहूद व नसारा को देख लीजिए, उनके यहाँ सिर्फ और सिर्फ क्या है, संडे और संडे, और यहूदियों के यहाँ सिर्फ सनीचर। और हम मुसलमान गुमराही का जो शिकार हो रहे हैं उसकी बुनियाद पर हमारे यहाँ क्या बचा है, सिर्फ जुमा और जुमा। ये क्यों होता है कि जब कोई भी उम्मत और कोई भी कौम गुमराह होती है तो वो उसका जो अमली मज़हब होता है वो ख़त्म हो जाता है, सिर्फ रस्म और रवाज पर वो लोग रह जाते हैं कि भाई हफ्ते में कोई ईद मना लो, महीने में कुछ मना लो, जो है साल में कुछ मना लो, और उसके बाद क्या है, ये समझो कि हम उस दिन के मानने वाले हैं और जो हम उस दिन के शैदाई हैं, अपने नबी के शैदाई हैं, इस तरह की चीज़ें उनमें रस्म और रवाज आ जाते हैं। ये कोई नई बात नहीं है, ये हर कौम का हाल है और आज हम मुसलमानों का भी यही हाल है कि हम सिर्फ रस्म और रवाज करके और इस तरह की चीज़ें करके हम ये सोचते हैं कि हमने दीन का हक अदा कर दिया, हमने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का हक अदा कर दिया। मोहब्बत ये नहीं है, मोहब्बत देखना हो तो सईद बिन आमिर अलजुहनी की मोहब्बत और हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत देखिए। हज़रत सईद बिन आमिर अलजुहनी कहते हैं, जो शाम दमिश्क के गवर्नर बनाए गए वो कभी कभी उनके साथ यह हादसा पेश आता था कि वो बैठे बैठे बेहोश हो जाते थे, बेहोशी की कैफियत तारी हो जाती थी। तो हुआ क्या, माजरा क्या, उन्होंने ये बताया कि हजरत सुहैब रदी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत खुबैब रदी अल्लाह तआला अन्हु जब ईमान लाए तो मक्का वालों ने उनको पकड़ लिया और अपने किसी त्यौहार के दिन में ले गए और उनका जिंदा ही मुसला करना शुरू कर दिया, यानी उनके हाथों के नाखून उजाड़ रहे हैं, पैरों के नाखून उजाड़ रहे हैं, बच्चे जो है पत्थरों से मार रहे हैं, औरतें जो पा रही मार रहे हैं, आवाम और पब्लिक जिससे चाह रही उससे मार रहे हैं। और सईद बिन आमिर अलजोनी कहते हैं कि मैं उस वक्त ईमान नहीं लाया था और मैं भी उस मजमे के अंदर मौजूद था,
और जब उनको सूली और फांसी पर चढ़ाने के लिए तख्तेदार पर लाया गया तो काफिरों ने कहा आखिरी ख्वाहिश क्या है, तो उन्होंने कहा दो रकात नमाज। आखिरी ख्वाहिश दो रकात नमाज पढ़ने दो, और फिर उन्होंने मुख्तसर तौर पर दो रकात नमाज पढ़ी और काफिरों ने इससे कहा कि मैं चाहता था कि आखिरी वक्त में मैं अपने रब के सामने तवील नमाज, लंबी नमाज, लंबे रुकू करूं, लंबे क्याम करूं, लंबे सजदे करूं, लेकिन मैंने सिर्फ इसलिए नहीं किया है कि तुम लोग ये ना समझो कि खुबैब मौत के डर से नमाज को लंबी कर रहा, खुबैब मौत के डर से लंबी कर रहा है। उस वक्त काफिरों ने कहा कि खुबैब शायद आज तुम ये सोच रहे होगे कि काश मेरी जगह मोहम्मद होता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश मेरी जगह मोहम्मद होता और मैं बच जाता। तो हजरत खुबैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो जुमला नकल किया उस वक्त कहा और किताबों में जो दर्ज है वो जुमला है वल्लाहि ला उहिब्बु अन युफ्दियनी बिशौकतिन युशाकुहा फी कदम रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुम लोग ये बात कहते हो कि मेरी जगह मोहम्मद होते मैं छूट जाता, अल्लाह की कसम मुझे जो ये भी मैं पसंद नहीं है और मैं ये भी नहीं चाहता हूँ कि सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में कांटा चुभाया जाए, और तुम ये कहो कि सिर्फ कांटा चुभाने के बदले खुबैब को छोड़ दिया जाएगा। इसको कहते हैं मोहब्बत, कि सूली के फंदे पर चढ़ने के लिए तैयार लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों में कांटा चुभाना पसंद नहीं है कि मुझको छोड़ दो और मैं इसके लिए भी राजी नहीं हूं कि उसके बदले में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैर में ये कांटा भी चुभाया जाए। ये मोहब्बत है। मोहब्बत सिर्फ नारों से नहीं होती है, मोहब्बत अमल से होती है। मोहब्बत आदमी की जिंदगी से पता चलता है कि कितनी मोहब्बत है। मस्जिदें खाली हो, नमाजियों की कमी हो, एक दो सफ नमाजें होती हैं पांच वक्त और आदमी ये कहे कि मोहब्बत मुझको है, अल्लाह से मोहब्बत है, रसूल से मोहब्बत है। मोहब्बत कुर्बानी चाहती है, बगैर कुर्बानी के कोई भी मोहब्बत पूरी नहीं होती है और कोई भी मोहब्बत बगैर कुर्बानी के उसको तस्लीम भी दुनिया नहीं करती है। तो मैं इस टॉपिक पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहता, लेकिन चूंकि मौका है और बहुत से लोग पिछले हफ्ते हो सकता बातें आ चुकी हो मोहब्बत पर, एक वाकया मैंने मोहब्बत पर नकल किया। मैं अब अपने टॉपिक पर आता हूँ, वो है वालिदैन के साथ माँ बाप के साथ हुस्न सलूक। माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करना ये फर्ज भी है और कर्ज भी है। माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करना, अच्छा बर्ताव करना, उनके साथ अच्छाई से पेश आना, उनके साथ भलाई से पेश आना, उनके सामने आदमी फर्मा बरदारी का मजाहरा करे, ये वालदेन के साथ बेहतर सलूक ये फर्ज भी है और कर्ज भी है। फर्ज इसलिए है कि अल्लाह ने कह दिया है वकदा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैन इहसाना। अल्लाह ने इस बात का फैसला कर दिया है कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं, और वालदेन के साथ हुस्न सलूक ये अल्लाह ने फर्ज कर दिया है। कर्ज क्या है वालदेन के साथ? कर्ज यह है कि जो वालदेन के साथ जैसा करेगा जिंदगी में उसको उसके बच्चे भी उसके साथ वैसा ही करेंगे। यह कर्ज होता है, यह कर्ज होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया के अंदर जिस चीज का बदला सबसे जल्दी अल्लाह देता है वह वालदेन के साथ हुस्ने सलूक और बदसलूकी है। जिस चीज का बदला अल्लाह सबसे जल्दी देता है वो वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक या बदसलूकी है। अल्लाह ने यतीमों को उनके माल का तहफ्फुज़ किया,
حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے کیوں کیا؟ کانا ابوہما صالحا، ان کے ماں باپ نیک تھے، تو گویا نیکی کا صلہ ملتا ہے اولاد کو، تو جو ماں باپ کے ساتھ جس طرح کرے گا اسی طرح اس کے ساتھ وہ معاملہ بھی کیا جائے گا، جس نے اچھا سلوک کیا ہے اس کے اولادیں اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، اور جس نے ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کیا ہے اس کی اولادیں بھی اس کے ساتھ برا سلوک کریں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حدیث کے اندر، وہ حدیث جو میں نے پڑھی خطبے کے اندر، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کو سب سے زیادہ کون سا عمل پسند ہے اعمال کے اندر؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصلاۃ علی وقتہا، وقت پر نماز پڑھ لینا، یہ اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے کہ اللہ کا بندہ وقت پر نماز پڑھ لے، نماز کو بے وقت نہ کرے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، پھر میں نے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ثم ایو، پھر اس کے بعد؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بر الوالدین، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اچھا برتاؤ کرنا، یہ اللہ کو نماز کے بعد سب سے زیادہ محبوب ہے۔ نماز اللہ کی عبادت، اور حسن سلوک دنیا کے اندر جو سب سے محسن ہیں، سب سے زیادہ خیر خواہ ہیں، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ، ان کے ساتھ اچھا اخلاق، اور کون سب سے بڑے محسن ہیں لوگوں کے؟ ان کے ماں باپ۔ تو اللہ کے بعد، اللہ کی عبادت کے بعد، نماز کے بعد جس چیز کا درجہ آتا ہے وہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، اچھا برتاؤ۔ پھر کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، اللہ کے راستے میں جنگ کرنا، اس کے بعد یہ اللہ کو محبوب ہے۔ ایک صحابی آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں جہاد میں شرکت کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آپ سے کہ یہ بتاؤ، تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ کہنے لگے، ماں زندہ ہے، ماں با حیات ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جہاد میں مت جاؤ، جاؤ اور اپنے ماں کی خدمت کرو، تمہارے لیے یہی جہاد ہے۔ کیوں؟ افضل کو چھوڑ کر مفضول پر عمل کرنا، کوئی اچھی چیز مل رہی ہو تو آدمی اس سے کمتر پر عمل نہیں کرے گا۔ جہاد سے پہلے کیا ہے؟ ماں باپ کی خدمت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ اپنی ماں کی خدمت کرو، ماں کی خدمت کرو۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمتو، میں سویا، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا خواب بیان کرتے ہیں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور نبی کا خواب یہ ہم عام لوگوں کا خواب نہیں ہے، نبی کا خواب وحی کا درجہ رکھتا ہے، وحی الہی ہے وہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میں سویا، سونے کے بعد میں کہاں گیا؟ دخلت الجنت، جنت میں داخل ہوا، جنت کے اندر میں داخل ہوا۔ پھر کہتے ہیں، سمعت فی الجنت قراءۃ القرآن، میں نے جنت کے اندر قرآن کی تلاوت سنی، کہ کوئی اللہ کا بندہ جنت میں قرآن پڑھ رہا ہے۔ اتنی بڑی خوش نصیبی کی بات کہ اللہ کسی کو جنت میں بھی قرآن کی توفیق پڑھنے کی دے رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، میں نے پوچھا فرشتوں سے،
आखिर ये किसके पढ़ने की आवाज है जो जन्नत में कुरान पढ़ रहा है? तो फरिश्तों ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हारिसा बिन नुमान रजी अल्लाह ताला अन्हु है। कौन है? हारिसा बिन नुमान रजी अल्लाह ताला अन्हु है जो जन्नत के अंदर कुरान की तिलावत कर रहे हैं। और ये फजीलत उन्हें क्यों मिली? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काना अबर्र नासिबिल उम्मी, अपनी मां के साथ अगर कोई सबसे अच्छा सलूक करने वाला शख्स है तो वह हारिसा बिन नुमान है। हारिसा बिन नुमान वो शख्स है जो लोगों में अपनी मां के साथ सबसे अच्छा बर्ताव करने वाले हैं। और हारिसा बिन नुमान रजी अल्लाह ताला अन्हु वो सहाबी हैं जिन्हें ये फजीलत हासिल हुई कि आपने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को दो बार अपनी आंखों से देखा। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को दो बार अपनी आंखों से देखा। तो आखिर उनकी मां के साथ क्या खास नेकी थी, क्या हुस्ने सलूक था? लोग कहते हैं कि हारिसा बिन नुमान की माँ बहुत ज़ईफ हो चुकी थी, बहुत बूढ़ी हो चुकी थी। हारिसा बिन नुमान का एक मामूल था। वो क्या मामूल था? अपनी माँ को हमेशा खाना अपने हाथ से खिलाते थे। अपनी माँ, बूढ़ी माँ को खाना हमेशा अपने हाथों से खिलाते थे। जाहिर बात, आदमी बीवी से भी बोल सकता है अम्मी को खाना खिला दो, अपने बेटे से भी बोल सकता है अम्मा को खाना खिला दो, बेटी से भी बोल सकता है अम्मा को खाना खिला दो, घर में नौकर चाकर नौकरानी हो उनसे बोल सकता है अम्मा को खाना खिला दो। लेकिन नहीं, हारिसा बिन नुमान की जिंदगी का ये मामूल था कि अपनी बूढ़ी माँ को हमेशा अपने हाथ से खाना खिलाते। और क्या था कि उनकी बूढ़ी माँ, जब आदमी बूढ़ा हो जाता है या औरत बहुत बूढ़ी हो जाती है, एकदम जो है मालूम हुआ बिस्तर पे है, लागर है, तो आवाज भी जबान भी डगमगाती है, बात साफ नहीं सुनाई देती है, कभी समझ में नहीं आता है कि बूढ़ी माँ ने क्या कहा या बूढ़े बाप ने क्या कहा है, यह समझ में नहीं आता। जब कोई बात हारिसा बिन नुमान के समझ में नहीं आती कि अम्मा क्या बोली है, तो दोबारा घूम कर नहीं पूछते थे अम्मा क्या बोली हो। इतना अदब करते थे कि मां से घूम कर नहीं पूछते थे अम्मा क्या बोली हो, नहीं समझ में आया फिर से बोलो। बल्कि आसपास जो लोग रहते थे उनसे पूछते थे कि अम्मा क्या कहे, मैं समझ नहीं पाया, अम्मा ने क्या कहा मुझे समझ में नहीं आया, जरा बताओ क्या बोले हैं। यह अदब था। और मां की खिदमत की बुनियाद पर, मां के साथ हुस्ने सुलूक की बुनियाद पर जन्नत के अंदर क्या कर रहे हैं? कुरान की तिलावत कर रहे हैं जन्नत के अंदर। यह है मां बाप के साथ हुस्ने सुलूक। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में फरमाया, रगीमा अनफुहु। ये देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की मजलिस में हैं और अचानक आप क्या कहते हैं, वो शख्स जलील व खार हो, वो शख्स रुसवा हो, उसकी किस्मत जो है फूट जाए, उसका मुकद्दर बर्बाद हो जाए। रगीमा अनफुहु, वो जलील और रुस्वा हो। सुम्मा रगीमा अनफुहु, वो जलील और रुस्वा हो, जिंदगी में बार बार रुस्वाई उसका मुकद्दर बने। ये अल्फाज, ये बद्दुआ आपकी जबान से निकल रही है। जाहिर बात है, सहाबा जो बैठे हुए थे,
सवाल करेंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर कौन वो बदनसीब आदमी है, कौन है वो बदनसीब जिसको आप कह रहे हैं कि रुसवाई उसका मुकद्दर बने, वो जिंदगी में बार बार रुसवा हो, दुनिया में भी रुसवा हो और वहां भी रुसवा हो, कौन है ऐसा बदनसीब आदमी? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रजुलुन रजुलुन, वो आदमी अदरक अबवैही इंदल किबर, जिसने अपने माँ बाप को बुढ़ापे की हालत में पाया। ये बुढ़ापे की कैद क्यों है? जवानी में, अधेड़ उम्री में, बदन में जब तक ताकत है, माँ बाप उतना औलाद के मोहताज नहीं होते हैं। जब तक ताकत है नहीं मोहताज होते हैं। और जवानी में खिदमत करना सवाब और नेकी कोई शक नहीं है, लेकिन असल आजमाइश का टाइम कब आता है बेटे क्या या औलादों का, बेटियों का? माँ बाप जब बूढ़े हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं, नातवा हो जाते हैं, पैर चलते में डगमगाते हैं, आदमी बिस्तर से उठ नहीं पाता है, उसको उठाने की जरूरत है, पेशाब पैखाना जा नहीं पा रहा है, उसको पकड़ कर ले जाने की जरूरत है, ये सब जब मसाइल आते हैं तो वो है असल आजमाइश का दौर, वो है असली आजमाइश का दौर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अदरक अबवैही, जो शख्स अपने माँ बाप को बुढ़ापे में पा लिया, अहदहुमा, उनमें से कोई एक मिला उसको बुढ़ापे में, औ किलैहिमा, या उन दोनों में से दोनों के दोनों उसको बुढ़ापे में मिले, लम यदखुलिल जन्ना, लम यदखुलिल जन्ना, माँ बाप बुढ़ापे में मिले, जन्नत नहीं उनकी खिदमत करके हासिल कर पाया। जो शख्स को बुढ़ापे में माँ बाप मिले हों और उनकी खिदमत करके जन्नत नहीं हासिल कर लिया, जन्नत में नहीं चला गया, जन्नत में दाखिल नहीं हो सका, रुसवाई उसका मुकद्दर हो, जिल्लत उसका मुकद्दर हो, बार बार वो रुसवा हो, दुनिया में भी रुसवा हो और आखिरत में भी रुसवा हो, यकीनन माँ बाप की खिदमत करना इतनी अजीम नेकी है कि माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करके आदमी जन्नत हासिल कर सकता है और माँ बाप के साथ बदसलूकी करके आदमी जहन्नम का भी मुस्तहिक हो सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलासतुन ला यदखुलून अल जन्ना, सलासतुन ला यदखुलून अल जन्ना, तीन लोग ऐसे हैं जो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते, तीन लोग ऐसे हैं जो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते, वो कौन है? अलाकुली वालिदैहि, माँ बाप का नाफरमान, माँ बाप की नाफरमानी करने वाला, दूसरा अलमुदमिनु अलल खमर, जो शराब का आदि हो, नशे का आदि हो, अलमुदमिनु अलल खमर, नशे का आदि हो, और एक बात सुन लीजिए, सिर्फ शराब नशा नहीं है, या सिर्फ इस्लाम के अंदर शराब हराम नहीं है, कुल मुस्किरिन हरामुन, हर नशा की चीज हराम है, हर नशा की चीज हराम है, कुल मुस्किरिन खमरुन, हर नशा की चीज खमर है। अब वो चाहे शराब हो, चाहे अफीम हो, चाहे गांजा हो, चाहे आजकल की अद्वियात जो बहुत सी चली हैं जिनका लोग इस्तेमाल करते हैं, गर्द हो, चाहे वो बीड़ी हो, चाहे सिगरेट हो, चाहे गोवा हो, चाहे गुटखा हो, चाहे तंबाकू हो, वो सारी चीजें खमर में है। अगर कोई शख्स अलमुदमिनु अलल खमर, नशे का आदि है, नशे का आदि है, जन्नत में नहीं दाखिल हो सकता, नशे का आदि। तीसरा वल बन्नानु बिमा आता, देकर एहसान जितलाने वाला,
दे कर एहसान जितलाने वाला। जन्नत में नहीं दाखिल होगा क्या मतलब कभी नहीं दाखिल होगा? नहीं, इसका मतलब क्या है? दूसरी हदीस, सलासतुन ला यंजुरुल्लाहु इलैहिम यौमल क़ियामा, तीन लोग ऐसे हैं जिन पर अल्लाह नजर करम नहीं करेगा, नजर इनायत नहीं करेगा, यानी किसी का जुर्म इतना बड़ा हो, कोई मुनसिफ कोई जज ये बोले कि इसको पहले सजा मिलनी चाहिए, बाद में देखेंगे इसका मामला। तो गोया ऐसे लोग जो नशा करते हैं, ऐसे लोग जो माँ बाप के नाफरमान हैं, और ऐसे लोग जो देने के बाद एहसान जितलाते हैं, अल्लाह उनको अव्वल मरहला में कि चलो माफ कर दो जन्नत में जाओ नहीं, निगाह भी नहीं डालेगा रहमत की, और कहेगा ऐसे लोगों को पहले जहन्नम में ले जाओ, पहले जहन्नम में दाखिल करो, बाकी फैसला क्या होगा बाद में होगा, बाकी फैसला बाद में होगा। तो वालदेन की नाफरमानी ऐसी चीज है कि आदमी को अव्वल मरहला में जन्नत में दाखिल होने से रोक देगी, और आदमी जहन्नम के अंदर अपनी नेकियों के बावजूद पहुंच जाएगा। अल्लाह हम सबको बचाए। और मां बाप के साथ अगर कोई शख्स बुरा करता है तो उसकी बुराई जो आखिरत में मिलना है वो तो मिलना ही है, दुनिया में भी मिलना है। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं अपने वालिद हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ काबे का तवाफ रात में कर रहा था, और काबा का तवाफ जब हम लोग कर रहे थे तो कोई आदमी बड़े ही गिरियाजारी के साथ काबा में रो रहा था कि ऐ अल्लाह तेरे बंदे सब सो चुके हैं, लेकिन ऐ अल्लाह तू इस रात में भी जागने वाला है, तुझको कभी नींद नहीं आती है, तुझको कभी ओंघ नहीं आती है, ऐ अल्लाह तू मेरी जो है दुआ सुन ले और मेरे ऊपर रहम का मामला फरमा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि जाओ जरा देखो हसन की वो कौन आदमी है, इस रात के अंदर क्या उसका गुनाह है, इस तरह गिड़गिड़ा कर दुआ मांग रहा है। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं तलाश करता हूं। आजकल लाइटिंग का तो है नहीं सिस्टम की रात में, अब तो मालूम हुआ दिन और रात बराबर है, अंधेरा रात के अंधेरे में कहने लगे मैं तलाश करने लगा, मैंने उस शख्स को मकाम इब्राहिम पर पाया, मकाम इब्राहिम पर पाया और देखा कि वो नमाज की हालत में है और दुआ अल्लाह से मांग रहा, तो कहने लगे मैंने उस शख्स के पास जाकर कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजात भाई हजरत अली तुमको याद कर रहे हैं। उस शख्स ने नमाज मुख्तसर की और आके अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उससे पूछा आखिर क्या माजरा है, कौन सा इतना बड़ा गुनाह है, कौन सी चीज है, क्या मसला तुम्हारे साथ? बोला कि बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत ही बड़ा गुनाह। बोले माजरा क्या बताओ? कहने लगा ऐसा है कि मैं नौजवान था, दुनिया की रंग रलियों में मस्त था, दुनिया की अय्याशियों में मस्त था, बुरे दोस्तों के साथ मस्त मौला था, मेरा बाप मुझे समझाता था, जिसका नाम लाहिक बिन मनाजिल है, उसके बाप का नाम मनाजिल और इस शख्स का नाम लाहिक था। कहने लगा नौजवानी में मैं चोर हूं, बाप मेरा बार बार समझाता था, एक बार समझा रहा था, मैंने बाप को इतना मारा कि बाप का हाथ टूट गया, बाप ने कसम खाई कि मैं तेरे हक में काबा में जाकर बद्दुआ करूंगा, हरम में जाकर बद्दुआ करूंगा, काबा के खिलाफ को पकड़कर बद्दुआ करूंगा। कहने लगा जो है मेरे बाप ने बद्दुआ की, और फिर उसने अपना हाथ निकाल कर दिखाया कि बाप ने बद्दुआ की कि अय अल्लाह इस मनाजिल ने लाहिक ने जिस हाथ से मुझको मारा है अय अल्लाह उसके हाथ को तो शल कर दे। बोले बाप की दुआ अभी पूरी नहीं हुई थी, ये देखिए मेरा हाथ है जो आदमी मफलूज है, फालिज जदा हो गया, फालिज पड़ गई उसी वक्त,
बाप की बद्दुआओं से बचिए। उलमा लिखते हैं कि एक शख्स था, बाप को लेकर जा रहा था। बाप पूछने लगा, जब जंगल की तरफ बढ़ा तो बाप पूछने लगा, कहां ले जा रहे हो? बेटे ने कहा, तुमको कत्ल करना है। कहने लगा, ये जो जगह है, या तो इससे आगे हो जाओ और या तो जरा इससे पीछे हट जाओ। कहने लगा, क्यों? कहने लगा, यही वो जगह है जहां मैंने अपने बाप को कत्ल किया था, यही वो जगह है जहां मैंने अपने बाप को कत्ल किया था, इसलिए बेटा थोड़ा हट जाओ इससे, या पीछे हो जाओ या आगे हो जाओ, उस जगह पे मुझको कत्ल मत करो जहां मैंने अपने बाप को कत्ल किया था। इसलिए नौजवानों, नौजवानी के अंदर चूर होकर मां बाप के साथ गलत सलूक मत करो, नहीं तो ये सिलसिला ऐसा है जो सिलसिला रुकने वाला नहीं है, रुकेगा नहीं। ये फर्ज भी है और कर्ज भी है। जैसा करोगे वैसा दुनिया में भी पाओगे, आखिरत में भी पाओगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को माँ बाप के साथ हुस्न सलूक, बेहतर सलूक करने की तौफीक अता फरमाए। ऐ अल्लाह, हमसे अगर नादानी हुई हो तो ऐ अल्लाह हमें माफ़ फरमा। आमीन। तकब्बल या रब्बल आलमीन। बारक अल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मुल्कुन रऊफुर रहीम। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।